जनाब चंगेजी की ऐसी यूनिक रेसिपी आज तक आपने नहीं देखी होगी क्योंकि ये है मटन चंगेजी। जी हाँ जनाब सही सुना आपने, मटन चंगेजी। चिकन चंगेजी तो आपने बहुत खाया होगा, क्या आज तक आपने मटन चंगेजी खाया है? और मटन चंगेजी को जब ऐसे जबरदस्त लच्छे पराठे के साथ आप किसी को भी खिलाना है, अदरक लहसुन नमक हल्दी लाल मिर्च धनिया पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला दही और नींबू निचोड़कर ये सारे मसालों को गोश्त के साथ अच्छी तरह से मिला देना है और आधा घंटा रेस्ट दे देना है। उसके बाद हांडी में घी डालकर जो हमने गोश्त को मैरिनेट कर रखा था उसे अलग पलट कर सेक लेना है और फिर हमने टमाटर को स्लाइस कर रखा था उसे डाल देना है, साथ में हरी मिर्च और खड़े मसाले डाल देने हैं, प्याज को बारीक काट रखा था उसे डाल देना है और साथ में बारीक कटा लहसुन और अदरक के लच्छे डाल देने हैं और ये सारी चीजों को अच्छे से भून लेना है। भूनने के बाद में हमें पानी डाल देना है और इसे दम कर देना है और जब गोश्त गल जाए तब हमें ढक्कन हटाकर थोड़ा और भूनने के बाद में काजू का पेस्ट डाल देना है और पेस्ट को हमें अच्छे से भून लेना है और फिर हमने चंगेजी का खास मसाला तैयार किया है जिसे रोस्ट करके दरदरा कर लिया था उसे डाल देना है। उसके बाद हमें डालना है मक्खन, मक्खन के साथ हमें क्रीम डालना है और फिर हमें डालना है कसूरी मेथी, मेथी डालकर हमें सारी चीजों को अच्छे से मिला लेना है और फिर तैयार हो जाएगा हमारा जबरदस्त मटन चंगेजी। और फिर